अगर आप बदलते मौसम के कारण परेशान हो गए हैं, आपका गला बहुत ज़्यादा दुख रहा है, फीवर आपका पीछा नहीं छोड़ रहा है, तो चलिए 2 मेडिसिन्स का नाम लिखिए, लेकिन लिखने से पहले चैनल लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आपका गला दुख रहा है तो और रेड हो रहा है, आपको स्वेलो करने में दिक्कत है और थूक बहुत ज़्यादा आ रहा है, लार बहुत ज़्यादा आ रही है, मक्सोल 30 की 2-2 बूंदें दिन में 3 बार तेज़ गर्म पानी में लें। और साथ में अगर बुखार भी है तो ब्रायोनिया 200 की 2-2 बूंदें दिन में 3 बार तेज़ गर्म पानी में लें, ये आपको आराम करेगी। मेरा चैनल लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें।